एक कविता जैसे प्रेम के पहले स्पर्श को कोसना, छूना किसी नवजात की त्वचा को, किसी स्वाद को जीभ पर फिराना घंटों। एक कविता जैसे देखना पहाड़ की चोटी को बावरों सा, भीड़ भरे बाजार में जैसे चलते उच्चारना पागलों सा प्रेम को। एक कविता जैसे छूट चुके जीवन को पकड़ना, छूट चुके हाथ की तरह और फिर से वापस घर लौटना। कविता है ये माँ के स्पंदन की। फिर निश्चल स्मित और सहज बखान, बेवजह खिलखिलाना, बेबात मुस्कान। कविता है ये अपनेपन की, कविता है ये मेरे मन की। कई आवाज़ें बिखरी पड़ी हैं आसपास, हर मौसम की बदली हुई आवाज़, दिन और रात के अलग अलग साज, कई तरह के मिजाज की आवाज़ें और आवाज़ों के मिजाज। चाही अनचाही आवाज़ों के झुरमुट के बीच जब बजता है आवाज़ का आवेज़ा, तो मिट जाता है जीवन का सारा शोर और रह जाता है सिर्फ उस आवाज़ का तिलिस्म। हर आवाज़ का अपना एक जिस्म होता है जो कान में पड़ते ही भर लेता है अपनी बाहों में, चूम लेता है। जब गाती हो तुम आबिदा तो इबादत में जहन झूम लेता है। कमरे में तुम्हारे होने की कस्तूरी बिखरी है भीनी सी, कुछ बीते पल बेफिक्र टहल रहे हैं। दो खामोश कुर्सियाँ बैठी हैं पास, जिस तरह कभी हम और तुम बैठा करते थे। आते हो जब भी तुम बरसते हो सावन के बूंदों की तरह, और मैं टीन के छत की तरह बजती हूँ। शुक्रगुजार हूँ उसका जिसने सबसे पहली बार खरपतवार से दिखने वाली जंगली पत्तियों के भीतर का रस पहचाना होगा। सर्दियां जब तापमान को हिला डुला रही होंगी अपनी गर्मजोशी से, तब वे पत्तियां अचानक से आ गई होंगी इस पृथ्वी पर, खुद को गायों बकरियों से बचाती हुई। जितनी चुपचाप चली आती है सुबह की पहली धूप आंगन में घर के पिछवाड़े, उतनी ही चुपचाप से पता नहीं कैसे उगाती है बथुआ। पालक और मेथी के बीच मूली और मटर के साथ साथ कहीं कहीं की खाली जगहों को अपने कसैलेपन से भरती हुई, जैसे खाली जगहों को भरने का जिम्मा मिट्टी ने इन्हीं की जड़ों में बांधा होगा। शुक्रगुजार है उसका जिसने बथुआ बाजार में लाकर यह साबित किया, जरूरी नहीं कि बोई गई चीज की ही कीमत है। अपने आप पूरी सारी चीजें खरपतवार नहीं होती, उन्हें निकाल नहीं फेंकना चाहिए। भले ही थोड़े समय के लिए आती है बाजार में बथुआ, केवल यह बताने कि हर चीज बाजार की मोहताज नहीं होती। बहुत हुआ और बथुआ की आवाजों में उतना ही फर्क है जितना बाजार के शोर और खेत की खामोशी में। क्या तरीका है कि हम अपने समय के इस गरजते शोर को संगीत कर दें और एक अनुभव को उठा कविता बना दें और भावों को पिरो कर गीत कर दें। एक अनुभव को उठा कविता बना दें और भावों को पिरो कर गीत कर दें। और खूब आता है इसे संवाद करना, खूब आता है इसे संवाद करना। और जिस तरह ढालो सहज कविता ढलेगी, न बदलेगी ये दुनिया और न मैं ही, ये मेरा दुख तो मैं इसका रहूँगा, यही इस मुल्क की किस्मत है अब भी, मैं शायर हूँ तो मैं लिखा रहूँगा। ये नहीं है खबर, ये एक अफवाह है। ये नहीं है खबर, ये एक अफवाह है, फिर भी होगा यही कि हवा देंगे सब। ये नहीं है खबर, ये एक अफवाह है, फिर भी होगा यही कि हवा देंगे सब। चर्चे हो जाएंगे, किस्से बन जाएंगे, चर्चे हो जाएंगे, किस्से बन जाएंगे, लोग रह रह के फिर इसको दोहराएंगे। होगी वो दास्तां देखना बाद में, चर्चे बन जाएंगे, किस्से बन जाएंगे, लोग रह रह के फिर इसको दोहराएंगे। होगी वो दास्तां देखना बाद में, सच समझ लेंगे सब धुंधली सी याद में।
झूठ है ये, हमें आज विश्वास है, कल कहेगा कि ये सच्चा इतिहास। हमने तुमने पढ़ी हैं किताबें कई, हमने तुमने पढ़ी हैं किताबें कई, हमको मालूम है ये हकीकत बुरी, हमको मालूम है ये हकीकत बुरी कि ये सब कि ये कि सच के निशान तक नहीं दिखते हैं। हमने तुमने पढ़ी हैं किताबें कई, हमको मालूम है ये हकीकत बुरी, ये कि सच के निशान तक नहीं दिखते हैं। क्या कलाबाज हैं, कैसे क्या लिखते हैं, क्या कलाबाज हैं, कैसे क्या लिखते हैं। अपने वक्तों का सच हम संभालें चलो। कविता क्या होती है, मैं उसकी भूमिका से आता हूँ कि अपने वक्तों का सच हम संभालें चलो। मैं भी वादा करूँ तुम भी वादा करो, तुम न छोड़ोगी लिखना कभी डायरी, मैं भी करता रहूँगा सही शायरी।